Yes. Naryastu pujyante ramante tatra devata. A place where women are worshipped is the abode of gods. Such is the status of women in Indian society. After all, a woman is the one who gives birth, who nurtures, and who has the ability to transform. Traditionally, an Indian woman had the role of a mother, a housewife, a wife, and a daughter. But now Indian women are coming out and making their mark in the society. Like in the video of Nari Shakti, which has been created by the tabla maestro Pandita Anuradha Pal, women today are moving ahead and making their mark in every field, be it social, economic or political. The Nari Shakti Awards presented by the Honorable President of India are an effort to acknowledge the contribution of women to the society. We now take you live to Rashtrapati Bhavan for the presentation ceremony. To acknowledge women's achievements, Government of India confers Nari Shakti Puraskars to eminent women and institutions in recognition of their service towards the cause of women empowerment. The awards recognize the efforts made by women and institutions in rendering distinguished services for the cause of women, especially vulnerable and marginalized women. In the past few years, there have been concerted efforts by the government to recognize and encourage women to participate in all spheres, and issues related to women have gained utmost importance and focused attention. Nari Shakti Puraskars shall showcase the government's commitment towards women with the aim of strengthening their position in the society. Nari Shakti Puraskar also provides an opportunity to young Indians to understand the contribution of women in building of society and the nation. Also, the awards inspire the individuals and institutions to follow the lead of the awardees. We are now getting you live visuals from the Darbar Hall of Rashtrapati Bhavan, where women achievers are waiting eagerly for the arrival of the Honorable President, who will be presenting the awards to them in a short while from now. Gender biases have no place in modern India, where inclusive development is a key objective. The significance of International Women's Day lies in the reaffirmation of this fact. Today, on the occasion of International Women's Day, Honorable President will be presenting the Nari Shakti Puraskars to deserving women in recognition of their service towards society and women's empowerment. This year, 30 individual awardees and 9 institutional awardees have been selected. Recipients who will be felicitated today come from diverse fields, including sports, arts, social work,
science, agriculture, education, security, handicrafts, and defense. Winners this year include the all-woman crew of Indian Navy's sailing vessel Tarini, which circumnavigated the globe. Justice Geeta Mittal for the Vulnerable Witness Project for Survivors of Sexual Violence. Thinlas Chorol, who founded the Ladakhi Women's Travel Company. A Chhattisgarh government initiative of setting up a bakery called Beti Zindabad Bakery for survivors of human trafficking will also receive an award from the president. अपने आप में पूरी कायनात पूरी कुदरत हूँ, ये न सोचो कि सिर्फ जरूरत हूँ। जिद पर आऊं तो झुका लूं कदमों तले आसमां, खुद में मुकम्मल मैं एक औरत हूँ। We are now getting you live visuals from Rashtrapati Bhavan, where the Honorable President is arriving at the Darbar Hall in procession. माननीय राष्ट्रपति महोदय, आपकी अनुमति हो तो नारी शक्ति पुरस्कार 2017 कार्यक्रम प्रारंभ किया जाए। मैं श्रीमती मेनका संजय गांधी, केंद्रीय महिला एवं बाल विकास मंत्री को उद्घाटन संदेश के लिए आमंत्रित करती हूँ। राष्ट्रपति जी, माय कॉलीग डॉक्टर वीरेंद्र कुमार जी, ऑफिस ऑफ मिनिस्ट्री, फॉर्मर अवॉर्डीज ऑफ नारी शक्ति, लेडीज एंड जेंटलमैन, आई वेलकम यू ऑल टू द नारी शक्ति अवार्ड्स 2017। दीज आर द हाईएस्ट सिविलियन ऑनर्स फॉर वुमेन इन इंडिया एंड आई एम हैप्पी टू सी नारी शक्ति अवॉर्डीज फॉर वुमेन इन ऑर्गेनाइजेशंस दैट हैव ब्रोकन स्टेरियोटाइप्स एंड चार्टेड न्यू पाथ्स। कंपैशन, एबिलिटी एंड करेज आर द हॉलमार्क्स ऑफ आवर नारी शक्ति वुमेन। The women and organizations here today are from fields as diverse as sports, social work,
science, art, agriculture, education, environmental conservation, security, handicrafts, defense. Many of the women here have faced severe discrimination in their lives, but have risen to empower themselves and nurture others. Each one of them has touched the lives of innumerable people and have contributed to making our society and environment a better place to live in. The government is working for the empowerment of women. The hugely successful Beti Bachao Beti Padha program has now been expanded to all districts of the country as of today. Bank accounts have been opened for women and 17 crore women and girls have taken advantage of this. Loans have been extended to 6.28 crore women entrepreneurs. Women are being encouraged to take more control over their lives. Passport rules have been amended so that they are no longer dependent on their husbands or fathers for applications. 20,000 women sarpanches are being trained so that they can contribute better to their village development. The ban on women going to Hajj without a mahram or the male companion has now been lifted. For the first time in Indian history, women have been introduced into combat roles in the armed forces. 33% reservation for women in the police force is being expanded. Over 5 lakh women are now appointed to the boards of companies. Women's safety is one of our topmost priorities. We are working to ensure the safety and security of women in public places and at their workplaces, within their homes and even online. 200 one-stop centers for single window services to women facing violence have been set up across the country and have already assisted about 1 lakh women. A universal 181 helpline number for 24/7 assistance to women has been started in 28 states and has assisted 11 lakh women till date. Even small things like new taxi policy guidelines have been introduced with better safety measures for women. Cybercrime and online harassment are being tackled head-on, and we are forming international alliances to ensure that this is brought to a stop. At the Ministry for Women and Child Development, this day is an opportunity for us to thank the women and organizations present here for helping take forward our common goal of women empowerment. We hope you will continue your good work and that there will be many more like you in the years to come. Thank you. नारी शक्ति पुरस्कार विजेताओं का हौसला बढ़ाने के लिए माननीय मंत्री महोदया का बहुत बहुत आभार। नारी शक्ति पुरस्कार अलग अलग महिलाओं और संस्थाओं को उनके समर्पण भाव, दृढ़ विश्वास, प्रेरणा और अभिनव प्रयासों के लिए प्रदान किए जाते हैं। इन महिलाओं ने अपने अपने क्षेत्रों में उल्लेखनीय प्रयास करने के अलावा अद्वितीय तरीकों से समाज में अपना योगदान दिया है। ये पुरस्कार समाज की उन्नति में महिलाओं को समान भागीदार के रूप में मान्यता प्रदान करने का एक प्रयास मात्र है। अब माननीय राष्ट्रपति जी से अनुरोध है कि वे कृपया नारी शक्ति पुरस्कार प्रदान करें। सुश्री अंबिका बेरी, आपने आर्ट आईचल की स्थापना की है जो कलाकारों, लेखकों तथा मूर्तिकारों के लिए भारत में एकमात्र स्थायी रचनात्मक आश्रय हैं। डॉक्टर अनीता भरद्वाज, आप एक चिकित्सक हैं जिन्होंने सर्वाधिक कठिन परिस्थितियों में स्वास्थ्य सेवाएं सुनिश्चित करने के लिए अपना जीवन समर्पित कर दिया। सुश्री अनुराधा कृष्णमूर्ति और सुश्री नम्रता सुंदरेशन संयुक्त रूप से कासे नामक उद्यम की स्थापना की हैं जो कुटीर स्तर पर चीज की 20 विभिन्न किस्मों का भिन्न रूप सक्षम महिलाओं द्वारा तैयार करती हैं। डॉक्टर भारती कश्यप, आपने झारखंड के जनजातीय क्षेत्रों में महिलाएं और बच्चों के कल्याणार्थ अपना जीवन समर्पित कर दिया।
डॉक्टर सी के दुर्गा, आपने स्तन कैंसर पर अपने व्यापक अनुसंधान के माध्यम से महिला स्वास्थ्य में प्रचुर योगदान दिया है। सुश्री शिरोम इंदिरा, मणिपुर की रहने वाली, आपने हथकरघा उद्यमी और सामाजिक कार्यकर्ता है। सुश्री दीपिका कुंडा जी, आप सब्जियों की दृढ़ किस्में, जड़ी फसलें तथा औषधि और जड़ी बूटियों के बीजों का उत्पादन कर रही हैं। सुश्री गार्गी गुप्ता, आप दृष्टिबाधित और भिन्न रूप से सक्षम अनाथ बच्चों के कल्याणार्थ कार्यरत हैं। सुश्री गौरी मौलेखी, आपने पशुओं के कल्याण के क्षेत्र में प्रचुर योगदान दिया है। जस्टिस गीता मित्तल, दिल्ली उच्च न्यायालय की मुख्य न्यायाधीश होकर आपके द्वारा वैध साक्ष्य प्रोजेक्ट प्रारंभ किया, जो यौन हिंसा से पीड़ित महिलाओं और बच्चों पर होने वाली बाधाएं कम करती हैं। सुश्री जयम्मा भंडारी, आप पिछले 20 से अधिक वर्षों से यौन कर्मियों के पुनर्वास के कार्य में संलग्न हैं। सुश्री के श्यामल कुमारी, आप केरल की प्रथम ज्ञात महिला भित्ति चित्र कलाकार हैं। डॉक्टर लिजिमोल फिलिपोस, आपको पॉलीमर एवं जैव सामग्रियों के क्षेत्र में 3 दशकों का अनुभव प्राप्त है। डॉक्टर एमएस सुनील, आप सेवानिवृत्त प्राणी विज्ञान की शिक्षिका हैं। आपने निराश्रित लोगों के लिए घरों का निर्माण किया है। सुश्री मधु जैन, आप कला एवं कपड़ा पुनरुद्धारक हैं, जो अपने तकनीकों और बैम्बू फाइबर के पुनरुद्धार के लिए 31 वर्षों से कार्य कर रही हैं। डॉक्टर मालविका अय्यर, आप सामाजिक कार्यकर्ता, एक अंतर्राष्ट्रीय प्रेरक वक्ता तथा बिन क्षमता अधिकार कार्यकर्ता हैं।
सुश्री महवीश मुश्ताक, आपने कश्मीर के लिए पहले एंड्रॉयड एप्लीकेशन डायल कश्मीर बनाया है। सुश्री मित्तल पटेल, आपने भारत की खानाबदोश और वी अधिसूचित जनजातियों के अधिकारों के लिए व्यापक कार्य किया है। सुश्री पूर्णिमा देवी बर्मन, आप हरगिला नामक संकटापन स्टॉक पक्षी के संरक्षण के लिए प्रयासरत हैं। सुश्री पुष्पा गिरिमा जी, आप उपभोक्ता मामलों के क्षेत्र में भारत की सबसे अधिक विख्यात पत्रकार हैं। सुश्री रेखा मिश्रा, आपने खोए दुर्व्यापार के शिकार बच्चों का बचाव किया है। सुश्री रेवन्ना उमादेवी नागराज, आप बिलियर्ड्स में महिला विश्व चैंपियन के रूप में उभरी हैं। डॉक्टर एस शिवशत्या, आपने मित्र मोबाइल चलित खोज और बचाव एप्लीकेशन नामक एक मोबाइल एप्लीकेशन का विकास किया। सुश्री साबरमती, आप एसआरआई नामक कार्यविधि से खेतों में काम करने वाली महिलाओं को लाभ पहुंचाया है। सुश्री शीला बालाजी, आप ग्रामीण एवं जनजातीय लोगों को मूल आधारित शिक्षा प्रदान करने तथा प्राकृतिक आपदाओं के पीड़ितों को सहायता प्रदान करने में जुटी हैं। डॉक्टर सिंधुताई सपकल, आपने अनाथ बच्चों के लिए पूरे महाराष्ट्र में 5 बड़े गृह स्थापित किए हैं। सुश्री थिनलॉस केरोल, आपने लद्दाख में महिला के स्वामित्व की पहली ट्रैवल कंपनी स्थापित की है। सुश्री उर्मिला बलवंत आप्टे,
आपने महिलाओं की वित्तीय आत्मनिर्भरता और आत्मसम्मान के क्षेत्र में व्यापक स्तर पर काम किया है। सुश्री रश्मि भारती, अवनी समुदाय केंद्रित ग्रामीण विकास कार्यक्रमों के सिद्धांत पर आधारित एक सामुदायिक संगठन है। सुश्री पार्वती चौहान, छत्तीसगढ़ सरकार बेटी जिंदाबाद नामक बृहद अभियान के अंतर्गत अवैध मानव व्यापार से छुड़ाई गई महिलाओं के लिए अपने किस्म की पहली बेकरी इकाई लगाने की एक अद्वितीय पहल की है। सुश्री क्लेमेंटीन कोनेग्रास, करुणा सोसाइटी फॉर एनिमल्स एंड नेचर अस्पताल, बीमार, घायल, परित्यक्त तथा दुरुपयोग के शिकार पशुओं के लिए निशुल्क चिकित्सा देखरेख और आश्रय प्रदान करने वाला संगठन है। सुश्री के मोगलम्मा, राष्ट्रीय मिलेट सिस्टर नेटवर्क 100 महिलाओं द्वारा शुरू किया गया पहला समूह है जो बाजरे की खेती के क्षेत्र में महिलाओं को ज्ञान प्रदान करता है। लेफ्टिनेंट विजया देवी, भारतीय नौसेना के जलयान तारिणी भारतीय नौसेना की अनोखी परियोजना नाविक सागर परिक्रमा का अंग है, जिसकी सभी सदस्याएं महिलाएं हैं जो पूरे विश्व का परिभ्रमण कर रही हैं। लेफ्टिनेंट कमांडर वर्तिका जोशी, प्रतिभा जामवाल, पत्रपल्ली स्वाति, ऐश्वर्या बोडापट्टी, विजया देवी और पायल गुप्ता की ओर से लेफ्टिनेंट विजया देवी। श्रीमती रजिया सुल्ताना, माननीय मंत्री समाज कल्याण एवं महिला बाल विकास विभाग पंजाब, श्री करणबीर सिंह सिद्धू, स्पेशल सेक्रेटरी समाज कल्याण एवं महिला बाल विकास विभाग पंजाब, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ स्कीम की शुरुआत बच्चों के घटते हुए लिंग अनुपात को दूर करने तथा महिलाओं के सशक्तिकरण के प्रावधानों के लिए बनाया गया है। सुश्री शैलजा गोरनमाने, वनस्त्री दक्षिण भारत में पश्चिमी घाटों में मलनाड क्षेत्र में एक महिला द्वारा संचालित बीज बचत दल हैं। वन स्टॉप सेंटर रायपुर छत्तीसगढ़ के लिए माननीय मंत्री श्रीमती रामशिला साहू, आपकी अनुमति से मैं डॉक्टर गीता, सेक्रेटरी महिला एवं बाल विकास विभाग छत्तीसगढ़, वन स्टॉप सेंटर के लिए यह पुरस्कार प्राप्त करना चाहूंगी। सुश्री आमी श्रॉफ, सृजन
कपड़ों पर की गई कसीदागारी द्वारा स्थायी और गरिमापूर्ण जीविका अर्जित करने में कच्छी महिलाओं की मदद करता है। सभी पुरस्कृत महिलाएं आज समाज में न केवल अपना पूरा योगदान दे रही हैं, बल्कि वे परिवर्तन की अग्रदूत बन गई हैं। महिलाएं अपने समर्पण, परिश्रम और दृढ़ निश्चय के बल पर विभिन्न प्रकार के लोगों के जीवन में परिवर्तन लाने में सक्षम हैं। आई रिक्वेस्ट मिस अनुराधा कृष्णमूर्ति टू काइंडली शेयर हर एक्सपीरियंस ऑन कासे कॉटेज इंडस्ट्री मैनेज्ड बाय वुमेन। Honorable President of India, it is an immense honor to be here today in the company of so many inspiring people. I'm Anuradha Krishnamurthy from Chennai. My partner Namrata Sundaresan and I run a social enterprise which is managed by women with disabilities. When we started our venture, we had a vision to do something different, to start a business with a soul. We had always been cognizant of the potential in people, and we use this as the core principle in our business. Women with disabilities face double discrimination, but we have seen how the right kind of opportunities can encourage them to rise above this and reach their potential. It is important that as a society, we recognize that each one of us has the potential for greatness. We should take steps to give every person opportunities to grow and explore their true potential. This recognition will surely encourage a number of women all over the country to redouble their efforts to empower women around them. Thank you. सुश्री उर्मिला बसन बलवंत आपटे कई दशक से महिला पुरुष समानता की दिशा में किए गए कार्यों का विवरण देंगे। सभी गणमान्य जनों को नमस्कार। इस पुरस्कार को लेकर मैं स्वयं को गौरवान्वित महसूस कर रही हूँ। इस अवसर पर तथा परिचय के लिए आप सभी का आभार। मेरा दृढ़ विश्वास है कि बाधाओं से भी आगे देखकर और अपनी शक्ति को पहचानते हुए कोई भी साधारण महिला महानता को प्राप्त कर सकती है। घर परिवार हो या समाज, महिलाओं के योगदान को कोई महत्व नहीं दिया जाता था। आम तौर पर उनकी भूमिका की बात ही नहीं कही की जाती थी। मैंने हमेशा महिला अधिकारों की पुरजोर वकालत की है और लैंगिक समानता के लिए दशकों काम किया है। इसमें कोई शक नहीं कि पिछले दो दशकों में देश की महिलाओं ने काफ़ी तरक्की की है। उन्होंने आज वो मुकाम हासिल किया है जिस पर उनके पहले की महिलाएं कभी भी नहीं पहुंच सकी थी। लेकिन इस सब के बावजूद परंपराओं, रीढ़ियों, कायदे कानूनों, रीति रिवाजों की कई बेड़ियाँ हैं जो आज भी उनकी निर्णय शक्ति और क्षमता को गंभीरता से बाधित कर रही हैं और उन्हें सही अर्थों में सशक्त महिला नहीं बनने देती। महिलाओं के अधिकारों के लिए संघर्ष के लिए मैंने 1988 में भारतीय स्त्री शक्ति की स्थापना की। इसमें मेरा प्रयास सभी स्तरों पर भेदभावों तथा परिवार से लेकर देश के निर्माण में महिलाओं की भूमिका पर केंद्रित रहा है। मैंने शिक्षा, कौशल विकास, शारीरिक और मानसिक स्वास्थ्य, वित्तीय आर्थिक स्वायत्तता और आत्मसम्मान जैसे कई क्षेत्रों में महिलाओं के लिए अथक कार्य किया है। हम मानते हैं कि अपने देश के उत्थान में महिलाओं का योगदान महत्वपूर्ण एवं अपरिहार्य है। आइए हम आशा करें कि हमारा लोकतंत्र उस स्थिति में पहुंचने हमें पुरुष और स्त्री सिर्फ शब्दों में ही नहीं अपितु शब्द में निहित भावना के स्तर पर भी समान हो। धन्यवाद। Now, let us listen to Ms. Sabarmati, who works with local communities for the restoration of forests and regeneration of wasteland. आदरणीय राष्ट्रपति जी, सभी उपस्थित जनों को प्रणाम। इस प्रतिष्ठित सम्मान के लिए मैं विनम्रता पूर्वक आप सभी का आभार व्यक्त करती हूँ।
इस बहुमूल्य अवसर पर मैं आपको अपने एनजीओ संभव के बारे में कुछ बताना चाहूँगी। महिलाएं सिर्फ जनसंख्या का आंकड़ा नहीं है। जिस मुकाम पर आज देश खड़ा है उसके मूल में खड़ा फैलादी ढांचा देश की महिलाएं हैं। इन मामलों को एक साथ उठाते हुए ही संभव का स्थापना की गई। स्थानीय समुदाय के साथ काम करते हुए हमने 90 एकड़ बंजर जमीन को जंगल में बदल दिया। हमने गांव के लोगों के साथ मिलकर उनको हजारों एकड़ जंगल की सुरक्षा के लिए प्रोत्साहित किया। हमने हजार से ज़्यादा पेड़ पौधों को प्रजातियों का संरक्षण एवं संवर्धन किया तथा लोगों को भी इसके लिए प्रोत्साहित किया। हमने जैविक एवं एसआरआई पद्धति से देसी प्रजातियों का उत्पादन बढ़ाने का काम किया है तथा हजारों लोगों को जैविक खेती के लिए प्रशिक्षित किया है। मेरा संगठन धान की करीब 472 देसी किस्मों का उत्पादन बढ़ाने में सफल रहा है। महिलाओं को जानने समझने के लिए बिताए गए मेरे अब तक के जीवन ने मुझे सिखाया है कि महिलाएं प्रकृति की शक्ति है। महिलाओं के बारे में एक आश्चर्यजनक तथ्य यह है कि वे एक ही समय में बेहद मजबूत और संवेदनशील दोनों भूमिकाएं निभा सकती है। महिला होना और किसी दूसरी महिला की मदद करना, उसकी क्षमता को महसूस करना अपने आप में एक बड़ा उपहार है। बहुत धन्यवाद सबको। I now request Ms. Mahvish Mushtaq, who has developed the first ever Android application for Kashmir called Dial Kashmir, to share her thoughts with us. Honorable President of India, I'm deeply honored to be in the company of all the esteemed dignitaries this evening. It is a privilege to be among the torchbearers of change. My name is Mahvish Mushtaq, and I'm the developer of the Android app called Dial Kashmir. A crisis never asks beforehand to be occurring. Most of us have been in situations where time was of the essence and our world would have been different had it not been for the arrival of timely help. With this, I went on to create an app for Kashmir. Going with the name Dial Kashmir, this app gives you very specific information, which is exactly what you look for in an emergency. Be it the addresses, phone numbers, or the email IDs, this app helps anyone in emergency to quickly find the department which can help them. This app lists details of more than 500 government and private organizations. As a woman, it becomes all the more important to learn how to be independent. Women today are not dependent on anyone. They can earn for themselves and do everything they put their mind to. However, most women find themselves scared because of the anti-social elements of the society. I hope I get more opportunities from this life to be able to serve my people a little better. Thank you. अब मैं माननीय राष्ट्रपति जी से अनुरोध करती हूं कि वे अपने विचारों से हमें अनुग्रहित करें। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के आयोजित पर के अवसर पर आयोजित नारी शक्ति पुरस्कार समारोह में उपस्थित केंद्रीय महिला एवं बाल विकास मंत्री श्रीमती मेनका गांधी जी, यहाँ पर उपस्थित देवी और सज्जनों, सबसे पहले आज अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के अवसर पर मैं सभी देशवासियों को और यहाँ पर उपस्थित सभी पुरस्कार विजेताओं को अपनी शुभकामनाएं देता हूँ और विशेषकर पुरस्कार विजेताओं को मैं अपनी हार्दिक बधाई भी देता हूँ। यह पुरस्कार केवल आपके गौरव का विषय नहीं है, बल्कि आपके साहस ने हम सबको गर्व से सिर ऊंचा करने का एक अवसर दिया है। आपने देश की गरिमा बढ़ाई है। मैं आप सबके उज्जवल भविष्य की कामना करता हूँ। हम सब जानते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस अलग अलग क्षेत्रों में काम कर रही महिलाओं का सम्मान करने और उनकी उपलब्धियों का उत्सव मनाने का दिन होता है।
नारी शक्ति पुरस्कार का उद्देश्य भी नारी सशक्तिकरण को बढ़ावा देना है। महिला एवं बाल विकास मंत्रालय ने इन पुरस्कारों की पात्रता में आप सबको शामिल किया है। मंत्रालय द्वारा व्यक्तियों के अलावा संस्थानों और संगठनों को भी अपनी अपनी प्रविष्टियाँ प्रस्तुत करने का अवसर दिया जाता है। इन पुरस्कारों के लिए नामांकन सीधे आमंत्रित किए जाते हैं। इन सब का प्रयोजन यही है कि सभी को समान अवसर मिल सके। महिला एवं बाल विकास मंत्रालय के कार्यों की जानकारी मुझे समय समय पर मिलती रहती है। देश के और विशेष रूप से महिलाओं एवं बच्चों के सामाजिक आर्थिक विकास की दिशा में ये मंत्रालय निरंतर प्रयासरत रहता है। हमारे देश में ऐसे असंख्य उदाहरण मौजूद हैं जिनमें पता चलता है कि महिलाओं ने हर क्षेत्र में कीर्तिमान स्थापित किए हैं। सामाजिक, राजनैतिक, आर्थिक, शैक्षिक, खेलकूद और यहाँ तक कि अंतरिक्ष और रक्षा विज्ञान के क्षेत्र में भी हमारी बेटियों ने बुलंदियों को छुआ है। देश के विकास में महिलाओं का अमूल्य योगदान है। हमारी बेटियां और महिलाओं ने देश और समाज के लिए एक से बढ़कर एक उपलब्धियां हासिल की हैं। ऐसी स्थिति में इसे विडंबना ही कहा जाएगा कि समाज में लड़कों और लड़कियों के बीच भेदभाव आज भी मौजूद है। परंपराओं और रीति रिवाजों के नाम पर संकुचित मानसिकता के उदाहरण दिख जाते हैं। लड़कों और लड़कियों के पालन पोषण, शिक्षा और विशेष तौर पर उनकी व्यक्तिगत स्वतंत्रता में भी हम सबको अंतर दिखाई देता है। देश का समग्र विकास सुनिश्चित करने के लिए इस प्रकार के भेदभाव को दूर करना बहुत जरूरी है। पुरुष और महिला में परस्पर ऊंच नीच का भेद करना एक प्रकार की मानसिक जड़ता है। इस जड़ता को दूर करने की जिम्मेदारी हम सबकी है। मेरी समझ से इसका एक ही मूल मंत्र है कि हम अपनी बेटियों की आवाज़ सुनें, उसका मर्म समझें और उन्हें वे सारे अवसर प्रदान करें जिससे उनका जीवन बेहतर बन सके। हमें अपनी बेटियों की पुकार सुननी ही होगी। हर उस रीति रिवाज को, हर उस परंपरा को बदलना होगा जो हमारी बेटियों को बराबरी का अधिकार देने में बाधक बनी हुई है। मैं मानता हूं कि भेदभाव या अन्याय का शिकार हो रही हमारी बेटियों की आवाज़ मिलाना और उनके जीवन में सुधार लाना हर नागरिक का कर्तव्य है। उन्हें सुरक्षा का भरोसा देने भर से बात नहीं बनेगी, बल्कि इससे आगे बढ़कर उन्हें वो हर माहौल उपलब्ध कराना होगा जिसमें वो खुद को सुरक्षित महसूस कर सकें। देवी और सज्जनों, असमानता को दूर करने में जागरूकता और शिक्षा का प्रभावी उपयोग होना चाहिए। ज़्यादातर सामाजिक अपराधों के पीछे जागरूकता की कमी भी देखी जा सकती है। महिलाओं के साथ होने वाले बहुत से अपराध सामने ही नहीं आ पाते। उनका साथ देने के लिए पुरुषों को भी जागरूक और संवेदनशील बनाया जाना चाहिए। जागरूकता की कमी का सवाल शिक्षा से जुड़ा हुआ है। शिक्षा व्यक्ति और व्यक्ति के बीच तथा व्यक्ति और समाज के बीच भेदभाव मिटाने की शक्ति एवं समझ प्रदान करती है। उनमें सही गलत का भेद करने की विवेक बुद्धि जागृत होती है, जिससे वे निजी स्वतंत्रता में बाधक तत्वों को दूर कर सकते हैं, अपने अधिकारों के लिए संघर्ष कर सकते हैं, दूसरे लोग भी ऐसे लोगों से सीख ले सकते हैं। इस तरह समाज में जागरूकता के प्रसार से महिलाओं और पुरुषों के बीच असमानता दूर हो सकती है। इस मौके पर प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना की चर्चा करना उपयुक्त होगा। भारत सरकार की इस पहल से ग्रामीण इलाकों की महिलाओं की ज़िंदगी में बड़ा बदलाव आया है। लाखों माओं बेटियों को धुएं से मुक्ति मिली है, धुएं से होने वाली बीमारियों से बचाव हुआ है, समय की भी बचत हुई है जिसे वे शिक्षा और कौशल विकास में लगा रही हैं। साथ ही पूरे परिवार के स्वास्थ्य और पर्यावरण को भी लाभ पहुंचा है। मुझे प्रसन्नता है कि केंद्र और राज्यों के स्तर पर बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ
जैसी योजनाओं को अच्छी सफलता मिल रही है। महिला सशक्तिकरण का मुद्दा राजनीति या धर्म का मुद्दा नहीं है। महिलाओं को न्याय मिलना ही चाहिए, उनका सशक्तिकरण होना ही चाहिए। उसकी शुरुआत घर से हो तो और भी अच्छा है। अपने घर से ही महिलाओं के सशक्तिकरण के लिए और बेटियों को समानता का अधिकार देने वाली असंख्य महिलाओं के लगातार प्रयासों से आज समाज में महिलाओं के प्रति व्यवहार में सुधार दिखता है। ऐसी ही कुछ चुनिंदा महिलाओं को भारत सरकार द्वारा नारी शक्ति पुरस्कार दिए जाते हैं। उन सभी के विशिष्ट योगदान की सराहना करते हुए मैं महाराष्ट्र की सिंधु ताई सपकाल, जो अभी आई थी, हम सब लोगों ने उनको पुरस्कृत किया है, के कार्यों के बारे में आप सब लोग जानते होंगे, लेकिन जो मुझे कुछ जानकारियां मिली उन सबको मैं शेयर करना चाहूँगा। लोग उन्हें श्रद्धावश माई कहते हैं। सिंधु ताई या सिंधु माई, सिंधु ताई से सिंधु माई हो गई। और बताया गया है कि उन्होंने अभी तक लगभग 1400 बच्चों का लालन पालन किया। अब वो न किसी की बेटी है, न किसी की पत्नी है, न किसी की बहन है, और एक सबसे बड़ी दर्दनाक जिसको मैं कहता हूँ कि जब उनके पति ने उनको घर से निकाल दिया था, गुमराह होकर के, खुद गुमराह हो गए थे, तो रात्रि में अपनी बेटी को लेकर के शमशान में सोती थी। वहाँ से उनकी ज़िंदगी शुरू होती है। और एक दिन वो भी आया जब उनके वही पति, वो भी उनके पास आए और उनको भी इस सिंधु ताई और सिंधु माई ने उसको भी एक बेटा स्वीकार किया। इससे एक बात समझ में आती है कि माँ का दिल कितना बड़ा होता है। परिवार का कोई भी सदस्य हो, कोई भी हो, लेकिन माँ माँ होती है, और हर स्त्री का जो दिल होता है वो माँ जैसा होता है। आज वो सैकड़ों बच्चों की माँ हैं, बेटी होने के नाते उन्हें भी कुछ असमानताओं का सामना करना पड़ा, लेकिन अपनी स्वयं की बेटी के साथ असमानता का व्यवहार ना हो इसलिए उन्होंने घर बार भी छोड़ा, यहाँ तक कि भीख मांग करके साथी भिखारियों के साथ मिल बांट कर पेट भी भरती थी। हजारों अनाथ बच्चों को इस योग बनाया कि वह समाज में सम्मान की जीवन जी सकें। उनकी सेवाओं की मैं हृदय से सराहना करता हूँ। उनके और उनके जैसी अन्य महिलाओं के कार्यों को आगे बढ़ाने का दायित्व भी हम सब पर है। इस समारोह का उत्साहपूर्ण माहौल ये भरोसा जगाता है कि देश में महिला सशक्तिकरण का अभियान धीरे धीरे मजबूत होता जा रहा है। नारी शक्ति पुरस्कार पाने वालों के साथ साथ यहाँ उपस्थित आप सभी इस दिशा में जागरूकता को आगे बढ़ाएंगे, इसकी मुझे पूरी उम्मीद है। मैं चाहता हूँ कि 8 मार्च का दिन केवल एक दिवस विशेष बनकर ना रह जाए, बल्कि यह दिवस उस सामूहिक संकल्प का आधार बने जिससे महिला व पुरुष के बीच असमानता हमेशा हमेशा के लिए समाप्त हो सके। आइए हम सब संकल्प लें कि हम अपने स्तर पर कोई भेदभाव नहीं करेंगे और दूसरों को भी ऐसे भेदभाव से दूर रहने के लिए सदैव प्रेरित करते रहेंगे। एक बार फिर मैं सभी पुरस्कार विजेताओं को बधाई और सभी महिलाओं को शुभकामनाएं देता हूं। धन्यवाद। जय हिंद। माननीय राष्ट्रपति महोदय, आपकी अनुमति हो तो नारी शक्ति पुरस्कार 2017 कार्यक्रम का समापन किया जाए।
कोमल है कमजोर नहीं तू, शक्ति का नाम ही नारी है। नारी शक्ति को नमन और आप सबको एक बार फिर से अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस की शुभकामनाएं। जय हिंद।